कर जाली वो देखो जैसे ओरिजिनल में होती है वैसे ही है। ओरिजिनल ही है पाला, ओल्ड मॉडल ओरिजिनल सेंसर। अच्छा देखा मेरी नहीं ना बनाई, ओदी बनानी जरूरी। अभी स्लो रनिंग देखना आप। कर इसका नंबर ही देखो JKE कौन सा मॉडल है? 1974। हाँ 1974 मॉडल है। देख लो नंबर ऐसे आते थे ये वाले। और ये देखो आजकल ये बंद हो गया और रूट्स के करना है आगे TPKL इसका मतलब आपको और किसी वीडियो में बताऊंगा। इसका बड़ा ही खतरनाक मतलब है। और यहाँ पे अभी चला के दिखाते हैं सिंपल सिंपल। और अभी इसमें जो लगा सिलेंसर वो इंदौरी है, साइलेंट वाला जाली वाला है। आजकल चलाने भी बड़े हो रहे। इधर देखो जाली लगी है। जाली वो देखो जैसे ओरिजिनल में होती है वैसे ही है। ओरिजिनल ही है पाला, ओल्ड मॉडल ओरिजिनल सेंसर। अच्छा देखा वो सीधा नहीं है, बीच में कट लगा हुआ। और अगर इसको निकालते फिर बड़ी ज़्यादा आवाज़ आती है और इसका कार्बोरेटर होता है ऐसा, यहाँ से सबको ट्यून कर सकते हैं। ये RPM का होता है और इसके नीचे पता नहीं कुछ होता है और ये इंजन आता है। और इसमें स्पीडोमीटर ऐसा होता था पहले, ये एम्पोमीटर है, इतना ही होता है इसमें।